लो भी वेलकम बैक। तुहानू दिखाइए अज लाइटां साडे निक्के जे ब्लॉग दे विच। आजो फिर तुहानू दिखाउने आ लाइटां ही लाइटां दे विच की मूर्तियां बणियां ने उरे। हाँ जी, आप दीवार दे विच एंट्री कर चुके हैं। ये आई थिंक बाउंड्री बनी है पूरी। आप तुहानू दिखाउने आ इधर देखो भी आ लेक उरे। किहड़ी लेक है? लिफार्ज है। लिफार्ज लिफार्ज लेक। तो तुम दिखाने लाइटां ही लाइटां। लाइटां नाल ही बनाया हुआ उरे भी सारा कुछ। तुम बत्तखां दिखाइए लाइटां नाल। देखो बत्तखां बनी हुई हैं, छत पाई हुई लाइटां दी। कितना पैसा खर्च किया है ना। गुड। इधर देखो भी किदा झूला इन्होंने रखा है फोटो लिए। वो चलता अंदर फुहारा। खूबसूरत नज़ारा है। फोटो मैं बहुत जने देखी जो नहीं बने मैपल लीफा दे ट्रेन बने। केड़ा? अच्छा उधर भी जाने आ। वो बने कमल जवाकां ज्यादा पता, आपां नूं नहीं इन्ना पता हुंदा है। तारे चांद सितारे हैं। केड़े कित्थे? ये भी लाइटां होणगियां। रिफ्लेक्शन दे लाइट अपन लाइट है। ਉਹ ਘੁੰਮਦੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਈਟ ਸਕੋਰ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਰਲਦਾ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਨਾਲ ਘੁੰਮਦੀ ਆ। ਕਿੱਦਾਂ ਜਾਣਾ? फोटोग्राफी ਲਈ देखो भी इधर देखो भी किन्नियां लड़ियां लड़ियां लाई हुई ने रंग बिरंगियां। कितना पैसा उरे लाया हुआ वा। पता नहीं की बनाया यार इन्होंने, बोतलें जी कट कट के रखी जाते हैं। पता नहीं भी केड़ा मंदिर बनाया इन्होंने, ऊपर झंडा लाया है। सारे लाइटां लाई हुई ने बनाया हुआ। पता नहीं की कुछ होया इन्होंने, उदा ही बिछाई हुई ने बस। उधर देखो दरख्त लाइटां चाड़ दित्तियां, थल्ले ला दित्तियां। एक आ बनाया उरे मैपल जिहा। उल्लू बैठा, उल्लू इन्हां ने उल्लू फिर
Ship भी ship ਆਹ ਵੀ ਇਹਦੀ ਐਂਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ। Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you want to